स्टॉक है। जिस भी भाई को चाहिए संपर्क कीजिए। देखिए पूरा टैंक का स्टॉक है। 2 HP है, 1 HP है, वो हाफ HP छोटा वाला, सब चीज़ है यहाँ पे। हमारा कंपनी कोयम्बटूर तमिलनाडु में है। हम लोग यही बनाते हैं, पूरा स्टॉक रहता है। जिस भी भाई चाहिए संपर्क कीजिए। देखिए पूरा स्टॉक में ये 5 HP का है, सबसे बड़ा वाला है वो 250 लीटर का है।